नमस्कार। मैं बिहार कुंडा प्रतापगढ़ से बोल रहा हूँ। मेरा नाम दयाराम है और मेरे घर में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ थी। इतनी तकलीफ़ थी साई कि खांसी आती थी। खांसी आती एक हफ्ता से दवा ले आ रहे, 3 बार डॉक्टर के यहाँ गए थे और इतनी खांसी आती कि उल्टी हो मतलब पलट जाती थी, मतलब उल्टी हो जाती थी। खाना भी नहीं पचता था, मतलब खांसी की वजह से बहुत दिक्कत होती सर। इसलिए ये नीड्स आयुर्वेदा की क्या नाम है, आयुर कफ है ना, इसको मैंने सिर्फ 3 डोज दिया, 5-5 ml। 3 ही डोज में पूरी तरह से ख़त्म हो गई। इसका ये इतना तगड़ा रिजल्ट है, बहुत तगड़ा रिजल्ट है। इसको हर लोग अपने अपने घर में इस्तेमाल करवाएं और पास में रखें। धन्यवाद।